तुसा वैसे पायो मेरा यूट्यूब चैनल पी के देसी व्लॉग। अज की इस वीडियो के अंदर मैं तुहानू गाँव के अंदर माहौल चेक कराइंदा भाई। चलो ये देखो, ये गाँव के अंदर कितनी बड़ी धाड़ है। ये चेक करो, ओ देखो लोग गाँव के अंदर डोर वगैरह चरंदे पैन मार डूंगा। ये हूँ गाँव का स्कूल है। मैं छोटी वीडियो बना के गाँव की छड़ दी है। ये जी गौरमेंट का स्कूल है, कोट गुजरा हाई स्कूल बॉयज। इस स्कूल के अंदर अस पढ़ते रहे। आज छुट्टी है इस करके स्कूल है बंद। ये जी गाँव के अंदर तेल गड्ढे हैं। देखो जी, देखो रोड उत्ते गाय मज्जी बकरियां, दो डंगर बैठे हैं।